रहा है। गुस्से में आकर राजा ने उसे मार डालने का आदेश दे दिया। जैसे ही जल्लाद ने कुल्हाड़ी उठाई वो पंख झलने लगा और उसी समय सभी ने देखा कि फीनिक्स वहां आ गई थी। वह आदमी की मुसीबत महसूस करके उड़ती हुई आई और पूरे गांव को अपनी गर्म रोशनी से ढक लिया। अब सबको यकीन हो गया कि आदमी सच बोल रहा था और उसे एक हीरो कहा जाने लगा। मजबूर होकर राजा ने सबके सामने उसे इनाम दिया, लेकिन अंदर ही अंदर वह नाराज था। कुछ समय बाद राजा ने आदमी को एक और मुश्किल काम दिया। उसे बर्फीले पहाड़ की चोटी पर सोई हुई बर्फ की राजकुमारी को जगाकर वापस लाना था ताकि राजा उससे शादी कर सके। राजा को भरोसा था कि आदमी रास्ते में ही मर जाएगा, लेकिन आदमी के पास एक जादुई छोटा गड्ढा था जिसकी मदद से वह जल्दी ही पहाड़ की चोटी पर पहुंच गया। वहां उसे बर्फ का दरवाजा मिला जो बंद था।